वायरस को फैलने से रोका जा सकता है। खांसते या छींकते वक्त हमेशा अपने मुंह को रुमाल या टिश्यू से ढकें। हाथों को लगातार साबुन से धोएं। अपनी आँख, नाक और मुंह को छूने से रोकें। अगर किसी को खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो उससे कम 1 मीटर की दूरी बनाए रखें। दूर से, वहीं से, दूर से, दूर से। 1 मीटर की दूरी बनाए रखें। 1 मीटर की दूरी बनाए रखें। 1 मीटर की दूरी दूर से, वहीं से, दूर से, दूर से। बनाए रखें।